अरे छोटू तुम क्यों रो रहे हो? अरे भैया देखो, मोटू यहाँ पे ट्रैक्टर लेकर आ गया, लेकिन मुझे नहीं दे रहा है ट्रैक्टर को। अरे छोटू सबसे पहले तुम चुप हो जाओ। अरे मोटू भाई क्या हुआ था, बोलो मेरे को। अरे भैया देखो, ये मेरा वाला ट्रैक्टर है, लेकिन छोटू बोल रहा है ये मेरा ट्रैक्टर। अरे देखो, ये तो असली मालिक है मैं हूँ, लेकिन छोटू बोल रहा है मेरा ट्रैक्टर है। मैं क्या करूँ बोलो भैया। अरे छोटू तुम सबसे पहले चुप हो जाओ। ये तो मोटू भाई का ट्रैक्टर है, लेकिन तुम क्यों बोल रहे हो तुम्हारा ट्रैक्टर? अरे भैया मोटू भाई मुझे ट्रैक्टर नहीं दे रहा है, तो मैं क्या करूँ? अरे छोटू ये तो मोटू का ट्रैक्टर है, लेकिन तुम्हारा तो नहीं है, इसीलिए मोटू यहाँ पे देखो उठ गया ट्रैक्टर के ऊपर। अरे अरे देखो ये मोटू गिर गया। अरे मोटू तुम सबसे पहले ठीक करके बैठो यहाँ पे ट्रैक्टर के ऊपर। अरे छोटू तुम उठ जाओ। अरे भैया मैं उठने नहीं दूंगा छोटू को। अरे तुम दोनों झगड़ा करोगे क्या? हाँ चुप हो जाओ, चुप जाओ, सबसे पहले चुप हो जाओ तुम। अरे भैया क्यों मैं चुप हो जाऊँ? ये तो मेरा ट्रैक्टर है, लेकिन छोटू बोल रहा है ये मेरा ट्रैक्टर। अरे दोनों सबसे पहले चुप हो जाओ। अरे भैया ये मेरा ट्रैक्टर है। अरे छोटू अभी भी तुम रो रहे हो, ये तुम्हारा ट्रैक्टर नहीं है, तुम्हारे लिए मैं नया वाला ट्रैक्टर लेकर आऊंगा। और तुम सबसे पहले चुप हो जाओ, हम तुम्हारे लिए एक नया वाला ट्रैक्टर खरीद के लेकर आऊंगा। अरे सच में भैया मेरे लिए नया वाला ट्रैक्टर लेकर आओगे तुम? हाँ हाँ ये देखो, ये लो ट्रैक्टर तुम्हारा आ गया, सरप्राइज। ये देखो। अरे थैंक यू भैया, थैंक यू। मुझे तो विश्वास नहीं हो रहा, इसके अंदर से क्या है? अरे छोटू तुम खुद देख लो इसके अंदर से क्या छुपा है। अरे देखो। अरे अरे ये भैया क्या लेकर आ गया तुम छोटू के लिए? अरे छोटू के लिए एक सरप्राइज है, और छोटू यहाँ पे तुम खुद खुलकर देख लो इसके अंदर से क्या है। वाव! अरे भैया तुम खोलो, तुम खोलो। मैं अनबॉक्सिंग नहीं करता हूँ, और मैं छोटा वाला इसीलिए अनबॉक्सिंग नहीं कर पाया हूँ। और तुम खोल दो, इसके अंदर से क्या है तुम मेरे को दे दो। अरे भाई देखो, ये देखो छोटू के लिए एक सरप्राइज लेकर आ गया, और इसके अंदर से क्या है आप लोग देखो, और जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करो। ये देखो। वाव! ये देखो। अरे भैया ये क्या है? अरे ये तो कोई ट्रैक्टर का ट्रॉली लग रहा है, लेकिन बड़ा वाला ट्रैक्टर का ट्रॉली मिल गया। वाव! बहुत बड़ी गाइस, ये देखो। अरे देखो। ये देखो गाइस, ये देखो छोटू के लिए और बड़ा बड़ा धमाकेदार सरप्राइज, ये देखो छोटू के सामने मैं दूंगा। वाव! ये देखो गाइस, एक नया वाला चमचमाती नया वाला एक ट्रैक्टर लेकर आ गया छोटू को सरप्राइज देने के लिए। और छोटू यहाँ पे रो रहे थे, इसीलिए मैं नया वाला ट्रैक्टर लेकर आ गया। अरे भाई देखो। वाव! अरे भैया ये क्या लेकर आ गया मेरे लिए? वाव! ये देखो गाइस, ये देखो एक बिग बड़ा ट्रैक्टर लेकर आ गया, इतना बड़ा बड़ा टायर। वाव! ये देखो बहुत ही अच्छा लग रहा है इस ट्रैक्टर को, इतना ऊंचा ट्रैक्टर है। अरे मोटू देख लो, मोटू देख लो। ये देखो भैया मेरे लिए एक बड़ा बड़ा ट्रैक्टर लेकर आ गया। अरे अरे देखो मोटू यहाँ पे देख रहा है मेरे गाड़ी को। अरे मोटू देख लो, तुम्हारा तो खटिया है और ट्रैक्टर तो पुराना है, इसीलिए देखो भैया मेरे लिए एक नया वाला ट्रैक्टर लेकर आ गया। अरे छोटू चुप हो जाओ, चुप हो जाओ, ये तुम्हारे सिर्फ तुम्हारे लिए लेकर आए हैं, क्योंकि तुम यहाँ पे रो रहे थे, इसीलिए हम ट्रैक्टर को लेकर आ गए। यही देखो तुम्हारा ट्रैक्टर को ट्रॉली को हम पीछे लगा दिया, और तुम खुद चला कर देख लो। अरे भैया थैंक यू, थैंक यू। सबसे पहले इसको हम एक बार फिर से चेक कर लेता हूँ। इतना बड़ा वाला ट्रैक्टर मैं कभी जिंदगी से नहीं देखा हूँ, इसलिए बहुत ही मजा आ रहा है। अरे मोटू भाई देखो, ये छोटू के लिए एक ट्रैक्टर खरीद कर लेकर आ गया। वाव! ये देखो। अरे थैंक यू भैया, थैंक यू। छोटू मेरा गाड़ी देखकर रो रही थी, लेकिन अब तो सच में गाड़ी लेकर आ गया। हाँ ये देखो मोटू भाई, इसको हम यहाँ पे ट्रैक्टर को बैठाते हैं छोटू को, और छोटू को लेकर चला कर देखता है। वाव! बहुत अरे अरे भैया देखो, मेरा तो यहाँ पे बहुत मजा आ रहा है। वाव! इतना ऊंचा ट्रैक्टर है। अरे टायर देखो, इसका 2 टायर, बिग बड़ा टायर, और स्टीयरिंग तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। और देखो मिडिल चक्का देखो, इतना बड़ा बड़ा बीट, और देखो वाव इतना ज्यादा हाइट है, बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखो ट्रॉली देखो, वाव ये तो ट्रॉली खुल रहा है। अरे भाई देखो, आओ वाव, ये देखो भैया मेरे लिए इतना बड़ा वाला ट्रैक्टर लेकर आ गया सच में। अरे अरे भैया ये देखो छोटू का गाड़ी देखो। हाँ हाँ मैं देख रहा हूँ। अरे देखो आपका गाड़ी तो इतना ऊंचा है। अरे भाई मुझे भी एक दे दो। अरे मोटू भाई ये तो छोटू के लिए लेकर आ गया, मेरे पास तो ये देखो और भी ट्रैक्टर नहीं है, इसीलिए छोटू के लिए लेकर आ गया।
वाह, बहुत बढ़िया लग रहा है गाइस। ये देखो, आप लोग जल्दी जल्दी वीडियो को फटाफट लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो इसी तरह नया नया इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। अरे छोटू, यहाँ पे तुम पीछे बैठ जाओ और मैं चलाकर एक बार देखता हूँ। अरे मोटू भाई, तुम क्या चलाओ क्या? ये देखो, अरे अरे देखो, ए मोटू देख लो मेरा गड्डी। अरे भैया लेकर आ गया। अरे तुमको तो यहाँ पे नहीं बिठाऊंगा मैं। और देखो, तुम भाग जाओ यहाँ पे। वाह, अरे देखो, यहाँ पे छोटू मोटू को यहाँ पे भागा दिया। वाह, ये देखो, अरे छोटू यहाँ पे लेकर ट्रैक्टर को जाएंगे और मोटू भी यहाँ पे ट्रैक्टर के ऊपर बैठ गया। अरे देखो, मोटू एंड छोटू यहाँ पे ट्रैक्टर के ऊपर बैठ गया और इसको हम चला कर देखता है। वाह, ये देखो गाइस, यहाँ पे छोटू का ट्रैक्टर तो यहाँ पे स्टीयरिंग भी घूम रहा है। वाह, ये तो सच में काम कर रहा है। वाह, ये देखो सामने का टायर यहाँ पे घूम रहा है। बहुत बड़े गाइस, ये देखो। ओ माय गॉड, आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखो, बहुत मजा आने वाले। अरे अरे देखो, ये देखो छोटू, तुम्हारा गाड़ी यहाँ पे सच में चल रहा है। वाह, इतना बड़ा वाला गाड़ी। अरे अरे देखो, ये तो पीछे वाला यहाँ पे ट्रॉली भी खुल गया। कोई बात नहीं, इसको हम सबसे पहले खाली ट्रैक्टर को चलाते। हाँ भैया, इसको चला कर देखो और मुझे भी सिखा दो ट्रैक्टर चलाना। हाँ हाँ, ठीक है ठीक है छोटू, तुमको यहाँ पे चला कर दिखा दूंगा। ये देखो छोटू, सबसे पहले तुम यहाँ पे बैठो और मोटू यहाँ पे देखो, दो दो भाई को यहाँ पे बैठा दिया और उसके बाद ट्रैक्टर को चला कर देखता है। वाह, ये देखो गाइस, इसको हम यहाँ पे ट्रॉली को यहाँ पे रख देता है। उसके बाद हम यहाँ पे छोटू को गाड़ी को लेकर यहाँ पे चला कर देखता है। वाह, बहुत बड़े गाइस, ये देखो। अरे मोटू भाई, यहाँ पे साइड हो जाओ, तुमको गाड़ी को यहाँ पे देखने दो। कोई बात नहीं, उसके बाद ये देखो। अरे देखो, अरे मोटू भाई, तुमका गाड़ी का यहाँ पे ट्रॉली तो नहीं खुल रहा है और छोटू का गाड़ी का यहाँ पे ट्रॉली तो खुल गया। ये देखो, अलग हो गया। देखो गाइस, वाह, बहुत बड़े गाइस, ये देखो। ओ माय गॉड, ये देखो, छोटू का ट्रैक्टर यहाँ पे सच में चल रहा है। वाह, ये देखो, इतना बड़ा वाला टायर और नया वाला गाड़ी मिल गया छोटू को। और मैं छोटू के लिए एक सरप्राइज भी लेकर आ गया। देखो, अरे भैया, थैंक यू मुझे इतना नया वाला ट्रैक्टर देने के लिए, थैंक यू। अरे थैंक यू बोलने का कोई जरूरत नहीं भैया। देखो, इसको चला कर देखता है। बूम बूम बूम, ये तो सच में चल रहा है। वाह, इसको ट्रॉली को हम क्या कर देता है, यहाँ पे पीछे को सेटिंग कर देता है। वाह, ये देखो, थोड़ा पीछे कर लिया। उसके बाद यहाँ पे छोटू का गाड़ी को ट्रॉली को हम यहाँ पे लोडिंग कर देता है। इस मिट्टी को यहाँ पे डाल देता है ट्रॉली के अंदर और उसके बाद हम लेकर जाएंगे। वाह, ये देखो छोटू, तुम्हारा गाड़ी को यहाँ पे लोडिंग कर देता है सैंड मिट्टी को। अरे भैया, ये क्या कर रहा है? मेरे गाड़ी को एक साथ की लोडिंग कर रहा है क्या? हाँ हाँ, मैं एक साथ दो गाड़ी को लेकर जाएंगे। कोई बात नहीं, ठीक है भैया, यहाँ पे दो गाड़ी को लोडिंग कर दो। ये देखो, छोटू का गाड़ी यहाँ पे लोडिंग हो गया। उसके बाद ये देखो, अरे अरे देखो, सामने का टायर भी, इंजन भी उड़ रहा है ऊपर की तरफ से। अरे कैसे जा रहा है देखो। वाह, ये देखो, अरे ये देखो, ट्रॉली भी यहाँ पे खुल गया और मिट्टी भी गिर गया। कोई बात नहीं, उसके बाद हम क्या करने वाले, यहाँ पे छोटू मोटू का गाड़ी को लेकर। ओह, अरे भाई देखो, मोटू का गाड़ी यहाँ पे छोटू को गिरा दिया। अरे भाई देखो, इसको हम यहाँ पे साइड में रख देता है। उसके बाद इस वाला ट्रैक्टर को हम साइड में रख देता है। अरे छोटू, तुम उठ जाओ, सबसे पहले उठ जाओ। ये देखो मोटू, तुम क्या करोगे, यहाँ पे बैठे रहो। वाह, ये देखो, छोटू का गाड़ी यहाँ पे आ गया, मोटू का गाड़ी यहाँ पे आ गया, दो भाइयों का गाड़ी यहाँ पे मिल गया। कोई बात नहीं, उसके बाद हम क्या करने वाले, यहाँ पे देखो, गाड़ी को हम यहाँ पे छोटू को बैठा दिया गाड़ी के ऊपर। और देखो, बहुत बढ़िया गाइस, ये देखो। ओ माय गॉड, इसको है ट्रॉली को हम यहाँ पे रख दिया और देखो कितना खूबसूरत लग रहा है गाड़ी को। देखो, वाह, बहुत बढ़िया गाइस, ये देखो। ओ माय गॉड, ये देखो, ट्रैक्टर और छोटू मोटू यहाँ पे बैठे। आप लोग जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता नहीं धमाकेदार वीडियो के साथ। थैंक यू, बाय बाय।